बार बार छींक आती है, स्किन पे हमेशा इचिंग होती है। डॉक्टर मेडिसिन देते हैं पर कुछ दिन बाद वापस शुरू। ये एलर्जी है, पर असली वजह क्या है? एलर्जी तब होती है जब हमारा इम्यून सिस्टम नॉर्मल चीज़ों पे जैसे डस्ट, पॉलन, पेट डंडर, वेदर चेंज या कुछ फूड आइटम्स पे ज़्यादा रिएक्ट करता है। रिजल्ट, बॉडी में अनवांटेड रिएक्शन शुरू हो जाता है। इससे होता है छींक, नाक बंद, स्किन पे रैशेस, आंखों में पानी आना या सांस लेने में दिक्कत। होम्योपैथी एलर्जी को दबाती नहीं, ये आपकी इम्यूनिटी को बैलेंस करके एलर्जी की जड़ यानी रूट कॉज पे काम करती है। हम एलर्जी का नेचुरल और लॉन्ग टर्म सोल्यूशन देते हैं। एक बार होम्योपैथी ट्राई कीजिए, आपको फ़र्क खुद महसूस होगा।